हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग बनाएंगे एक एक्रिलिक कलर से खूबसूरत सा पेंटिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर वीडियो पसंद आए जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। आप हमें कमेंट करके बताइए आगे आप कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एंड टाटा बाय बाय।